आपके दांत हर रात बिना आपको पता चले धीरे धीरे घिस रहे हो सकते हैं। ब्रुक्सिज्म यानी दांत भींचने या पीसने की आदत दांतों के खराब होने के सबसे छिपे हुए कारणों में से एक है। लगातार दबाव इनामल को घिसता है, छोटी छोटी क्रैक बनाता है और अंदर की संवेदनशील परत को उजागर कर देता है। समय के साथ ये दर्द, दरारें और यहाँ तक कि दांतों के टूटने का कारण बन सकता है। कई लोग इसे नींद में करते हैं, जो अक्सर तनाव या दांतों की सही से न मिलने के कारण होता है। नाइट गार्ड और सही डेंटल केयर इस नुकसान को धीमा कर सकते हैं और आपकी मुस्कान को लंबे समय तक सुरक्षित रख सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए दिए गए पते पर संपर्क करें।